जी अस्सलाम यूट्यूबर्स। आज की फिर वीडियो हमारे फ्लैट टायर पे है। अभी जो जिस टायर का फ्लैट रिपेयर करने वाला हूँ वो बहुत ही ट्रिकी है और बहुत ही यानी कि हिडन है और बहुत माइनर सा इसमें कोई होल है, ये पंक्चर्ड है, जिसकी वजह से बहुत स्लो उसमें से ये निकलती है। तो आइए मेरे साथ चलें। सबसे पहले तो हम इसको टोक्स लगा लेंगे ताकि गाड़ी पीछे रोल बैक ना करें। इसको लगाने के बाद हैंड ब्रेक, इसकी जो ब्रेक है वो लगा देंगे ताकि ये इसका ब्रेक का सिस्टम है, इसको मैंने एंगेज कर दिया ताकि पीछे ना आए। अच्छा, अब हम इसका व्हील पहले यूज़ कर लेंगे ताकि ये निकलने में आसानी रहे। ज़्यादा 21 नंबर का होता है ये, उसको पहले लूज़ कर लेंगे। ये मेरे पास जैसे मैं आपको बताया मिलवॉकी का इम्पैक्ट ड्राइवर है, बहुत ज़बरदस्त है ये। इसका जो बटन इस साइड पे दबाएंगे तो ये काउंटर क्लॉकवाइज घूमेगा। तो ये लाइट भी इसमें दी हुई है, बहुत अच्छा ये टूल है। ये सब मैंने इसके लूज़ कर लिए। अब मैं इसको जैक पे लगा लूँगा। इससे पहले अगर मैं लूज़ ना करता तो ये व्हील रोल करने लग जाता है, इसलिए मैंने पहले लूज़ किया। अब हम इसको जैक पे लगाएंगे। जैक पे लगाने पे आप बहुत ज़्यादा ख्याल करिएगा कि किसी गलत जगह ना लगा दें, ये वो उसको डैमेज कर दे बॉडी को। पीछे कमानी सी दी हुई है, हम उस पर लगाएंगे। दिखाएं जरा, ये इसकी जो कमानी है यहाँ पे मेन जो एक्सल है इसका, उस पर लगाएंगे और उठाना शुरू कर देंगे। ज़्यादा उठाना नहीं है, सिर्फ टायर इतना उठाना है कि निकल है। देखिए अच्छा खासा उठ गया ये। बहुत आगे पीछे ये उठ गया है। अब इसको हम खोलना शुरू कर देंगे। संभाल के फोन रख लें ताकि बाद में इनको ढूंढना ना पड़े। यूजुअली होता है ये खो जाते हैं, ढूंढते रहते हैं बाद में। डालिए, इसको साइड पे रख देते हैं, इनको बाहर निकालते हैं। ये आ गया इसका रिम बाहर, व्हील टायर्स का बाहर आ गया। अब इसे पहले वर्बली देखेंगे कि कोई ऐसी ये तो नहीं है। मैं नोज प्लास ले आता हूँ, होल्ड करो तो। हम फिज़िकली पहले इसको चेक कर लेंगे कि कोई नील आपके सामने नज़र आ रही है तो आप उसी को पहले चेक कर लें। ये एक घुसा हुआ है कहीं, नहीं ये भी नहीं है। स्टोन्स होते हैं ज़्यादातर इसमें ना, वो भी आपको मिसगाइड कर सकते हैं, मगर आप निकाल के देख लें इससे पहले कि आप माइनर। मैंने आपको बताया इसमें कोई होल है जो बहुत स्लो उसको निकालता है, एयर को तेज़ी से नहीं निकालता है। कोई भी हो सकता है। ये सारे स्टोन, अभी तक तो स्टोन ही मिल रहे हैं। यहाँ पहले भी एक लग चुका है ये। इसको भी चेक कर लेंगे। अभी तक तो कोई नहीं नज़र आ रहा, सारे स्टोन हैं। तो अब हम इसमें पानी डाल के देखते हैं। फर्स्ट हम इसमें ये सोपी वाटर है जो आप किसी भी पुरानी बोतल में बना सकते हैं। इसमें डाल के देखेंगे इसकी ये नोजल ना कटी हुई हो। यहाँ से तो नहीं निकल रहा। इसमें ही डाल के देख लें साइडों पे कि साइडों से नहीं निकल लगी। बात आ ये इसकी बीट जो है ये डैमेज होती है। होल्ड कर दो। ये सारी इसकी दोनों बीट्स हम चेक कर रहे हैं कि कहीं बीट में साइडों से टायर के साथ वॉल्स तो नहीं लीक कर रही हैं। अब इसको देखते हैं, ये पुराना जो है, नहीं ये भी नहीं है।
इसमें मज़ीद हवा भर लेते हैं। इसमें हवा ज़्यादा भरते हैं ताकि प्रेशर से पता चलेगा। 10 मिनट तक खाएंगे ये देखना। अब इसको हमें ऐसा ढूंढना पड़ेगा 1 बाय 1 करके। जूं करें ना तो वो रोक देना, शोर करें। मुन्नी जी कील है इसमें यार, वो मिलती नहीं है। अभी तक देखें इसमें बिल्कुल पता नहीं चल रहा कहाँ से सुराख है इसमें, और बहुत ही माइनर सुराख है जो मुश्किल पैदा कर रहा है। जैसे कि आपने देखा, हमने इसको हर तरीके से टेस्ट किया। ये बाहर ग्रास कटिंग हो रही है जिसका शोर हो रहा है, तो अब मैं इसको इसमें से निकाल के दोबारा क्या कहते हैं, इसमें ये 2 हैं फ्लैट टायर में। एक तो ये स्लाइम है, ये भर देते हैं, या ये फ्लैट फिक्स कर देते हैं, क्योंकि बहुत माइनर होल है जो नज़र नहीं आ रहा है। इसका ही वाल्व खोल के हम इसमें ये स्लाइम भर देते हैं, देखते हैं स्लाइम से कि इसका फ़र्क पड़ता है ना, तो फिर इसको दूसरी तरह से सही करेंगे। कुछ देर में निकल जाएगा। ऐसे से रखा हुआ था मेरे पास, इसको चेक कर लेते हैं ना कि ये आपस में बाज़ा ये जाता नहीं, पाइप मैंने कहीं खो दिया है इसका। और दबाते हैं तक। ये रेडियल टायर है, इसमें वायर्स होती हैं तो ये ज़्यादा हार्ड है ये टायर। इसको एंड कर देते हैं, इसका भी काफ़ी सारा पड़ा। इसके अंदर ये प्रेशराइज होकर खुद चला जाता है, उसमें प्रेशराइज नहीं होता है। देखिए जा रहा है इसके अंदर में, ये पूरा गैलन इसके अंदर भर दूंगा, तो उससे ये कि जो माइनर इसमें होल होगा ऑटोमेटिक इसके अंदर उसको फिल कर देगा। ये सारा इस ट्यूब के अंदर थ्रू उसके अंदर जा रहा है। प्रेशर बहुत ज़्यादा चाहिए। आई होप ये पूरा खाली हो गया, थोड़ा सा रह गया, ये जा रहा, मज़ीद जा रहा। इसको खोल के देखते हैं दोबारा से, एयर तो नहीं ज़्यादा बढ़ गई। देखिए एयर बन गई है ना इसकी,
क्योंकि ये रीफिल भी करता है असल में। देखा जब मैं इसमें दबाते हैं ना इसे, ऑलमोस्ट एंड हो गया इसका। इसके वेल्व हम लगा देते हैं। इसको हाथ से पहले टाइट करें, हल्का सा टाइट करें, घुमा लें और ये हो गया टाइट। सही है। इसको वापस टायर को इंस्टॉल कर दें तो दिखा दें। ये जो लाइन है इसके अंदर खुद ही सारा अपने आप को फिल कर देगा। पहले आप नटों को, जैसे मैंने आपको पहले ही बताया, हाथों से लगाइए, ताकि मशीन से लगाएंगे तो ये थ्रेड अगर उल्टे चढ़ गए तो ख़राब हो जाएगा। इसका इसमें आप देखेंगे ये बने हुए कट्स खुले हुए हैं ना, ये क्योंकि अंदर इसमें चले जाते हैं, अदरवाइज़ आप लगा नहीं पाएंगे। ठीक है, देखें यहाँ पे इसका ये ये इसको इस वाले से लगाएं, यहाँ पे कट बना हुआ है। हल्का हल्का हाथों से इनको लगा लें, ना तो चूड़ी इसकी टूट जाती है। बहुत ज़्यादा हार्ड अच्छे नहीं बने, आई मीन इतनी कोई क्वालिटी की नहीं होती है। चारों साइड से इक्वल हम इसको टाइट करेंगे। थर्टी फाइव के करीब इसका रेयर टायर का प्रेशर है, क्या 40 के करीब कर देंगे इसका। इसका ये प्रेशर पूरा हो गया है। अब इसका पाइप निकाल लेंगे यहाँ से, ये भी हटा लेंगे, जैक निकाल लेंगे इसका। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मैंने पहले बनाया था, अब जो मैंने लगाया उसमें ये डाला है इसके अंदर, ये सब मटेरियल होता है जो स्लैब कहलाता है। तो अगर बाइनर लाइटिंग को कील नहीं है, तो ऐसा बड़ा होल नहीं है, तो उसको फिल कर देता है। ये भी तरीके आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक यू।